नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं क्रॉम्पटन का व्हील विंडो ग्लेड। ये आपका टेबल फैन, हाई स्पीड टेबल फैन। ये दो कलर में आता है, एक ब्लैक और एक रेड। ये हाई स्पीड है और कंपनी के द्वारा बहुत सारे इसमें चेंज किए गए हैं, जैसे ऑटो रोटेटिंग का जो स्विच है कंपनी उसको भी इसको चेंज किया है। और ये देखिए, ये स्विच है। यहाँ जो है ऑटो रूट का स्विच जो है वो कंपनी ने चेंज किया है। अब इसको हम चलाकर देखें। ये हाई स्पीड का फैन बहुत ही शानदार और बहुत ही कम आवाज़ का ये फैन है। इसको ऑटो रूट के बारे में दिखला रहा हूं। ये देखिए, बहुत ही अच्छा शानदार लाजवाब फैन है। आप आंख बंद करके ये फैन ले सकते हैं। नमस्कार दोस्तों।